सो देखो, दिवाली क्लीनिंग के लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एगारो ब्रांड का वैक्यूम क्लीनर। ये 800 वॉट का मशीन है, डिफरेंट कनेक्टर नोजल एंड 5 मीटर वायर लेंथ के साथ में ये आपको मिलता है। ये में आपको ये अपराइट हैंडल मिलता है जिससे इसकी लेंथ और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है एंड ये वेरी इजी टू यूज़ हो जाता है। इसका जो प्राइस है 2099 है एंड इसकी हेल्प से आप अपने घर के कोने कोने की सफाई इजीली कर सकते। फुल रिव्यू वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल शिवानी स्काई पर मिल जाएगा। प्रोडक्ट लिंक के लिए आप मुझे कमेंट में पीपीएल लिंक टाइप कर दीजिए और यूट्यूब पर आपको कम्युनिटी पोस्ट पर लिंक